सिताइश और शुक्रगुजारी का गीत। जबूर नंबर 66। ऐ सारी जमीन खुदा के हजूर खुशी का नारा मार, उसके नाम के जलाल का गीत गाओ, सिताइश करते हुए उसकी तमजीद करो। खुदा से कहो तेरे काम क्या ही मुहीब हैं, तेरी बड़ी कुदरत के बायस तेरे दुश्मन आजजी करेंगे। सारी ज़मीन तुझे सिजदा करेगी और तेरे हजूर गाएगी, वो तेरे नाम के गीत गाएंगे। आओ और खुदा के कामों को देखो, बनी आदम के साथ वो अपने सलूक में मुहीब है। उसने समुंदर को खुश्क ज़मीन बना दिया, वो दरिया में से पैदल गुजर गए, वहाँ हमने उसमें खुशी मनाई। वो अपनी कुदरत से अबद तक सल्तनत करेगा, उसकी आंखें कौमों को देखती रहती हैं। सरकश लोग तकबर ना करें, ऐ लोगों हमारे खुदा को मुबारक कहो और उसकी तारीफ में आवाज बुलंद करो। वही हमारी जान को जिंदा रखता है और हमारे पांव को फिसलने नहीं देता, क्योंकि ऐ खुदा तूने हमें आजमा लिया है, तूने हमें ऐसा ताया जैसे चांदी ताई जाती है, तूने हमें जाल में फंसाया और हमारी कमर पर भारी बोझ रखा, तूने सवारों को हमारे सरों पर से गुजारा, हम आग में से और पानी में से होकर गुजरे, लेकिन तू हमको फरावानी की जगह में निकाल लाया। मैं सोख्तनी कुर्बानियां लेकर तेरे घर में दाखिल होऊंगा और अपनी मन्नतें तेरे हजूर अदा करूंगा, जो मुसीबत के वक्त मेरे लबों से निकली और मैंने अपने मुंह से मानी। मैं मोटे मोटे जानवरों की सोख्तनी कुर्बानियां मेंढों की खुशबू के साथ चढ़ाऊंगा, मैं बैल और बकरे गुजरानूंगा। ऐ खुदा से डरने वालों सब आओ सुनो, और मैं बताऊंगा कि उसने मेरी जान के लिए क्या क्या किया है। मैंने अपने मुंह से उसको पुकारा, उसकी तमजीद मेरी जुबान से हुई। अगर मैं बदी को अपने दिल में रखता तो खुदावंद मेरी ना सुनता, लेकिन खुदा ने यकीनन सुन लिया है, उसने मेरी दुआ की आवाज़ पर कान लगाया है। खुदा मुबारक हो जिसने ना तो मेरी दुआ को रद्द किया और ना अपनी शफकत को मुझसे बाज रखा। आमीन।